हेलो गाइस, आज हम खड़े हैं स्कॉर्पियो के सामने और आज मैं आपको एक 8 इंची का बेस ट्यूब दिखाने वाला हूँ। वैसे इसका एक शॉर्ट वीडियो मैंने डाला था साउंड टेस्ट का, तो अभी कार को अनलॉक कर लेते हैं। ये S8 वेरिएंट है जो अभी डिसकंटिन्यू हो चुका है। तो खोल लेता हूँ मैं दरवाजे को। तो यार इसका सीट कवर जो है मुझे चेंज करना है अभी, तो पहले बैठते हैं इसमें। तो गाइस ये रहा इसका एम्पलीफायर स्टॉक वाला जो कंपनी फिटेड आता है। मैंने और कोई भी एम्पलीफायर इंस्टॉल नहीं। सो गाइस ये है बेस ट्यूब 8 इंची इन बिल्ड एम्पलीफायर के साथ में, और ये हरमन का है, ये आप देख सकते हो। और ये गोल्डन कोन के साथ में है, और इसका कोन बहुत ही हार्ड है, ये अंदर नहीं जा रहा है जैसे बाकी हमारे बूफर जाते हैं, ये नहीं जाता है अंदर। बहुत हार्ड कोन के साथ में आता है। और ये इसका एम्पलीफायर सेक्शन, ये रहा LPF, और ये नीचे वॉल्यूम का नॉब, और ये RCA इनपुट, और उधर में है हाई लेवल इनपुट और हाई लेवल आउटपुट। ये LPF और ये वॉल्यूम, और एक क्रॉसओवर दिया हुआ है फुल और बेस के लिए। और ये रहा इसका एयर बैंड। तो अभी हेडफोन लगा लीजिए और हम एक धमाकेदार साउंड टेस्ट कर लेते हैं इसका। और अब इसको फुल रेंज में भी चला सकते हो, जिसमें आपको वोकल और बेस दोनों मिलेगा।